हेलो गाइस, हाय फ्रेंड, हाय दोस्त, सब मंगल खुशी रहो। अभी हम आज 24 मार्च है, होली का संडे का दिन है। आज भी मैं काम पे आया हूँ। अभी जा रहा हूँ गोल्ड सिटी 1, ड्यूटी लगा रखा है दोस्तों। क्या कर रहे हैं, काम तो करना पड़ेगा। आज काम करेंगे, कल नहीं करेंगे, आज कर रहे हैं। दारू पी रखा है ना, देखो भाई, ये दारू पी रखा है मोटरसाइकिल वाले ने, पूरा लुल हो रखा है। देखो कैसे चला रहा गाड़ी। ये जो मोटरसाइकिल वाला है ना, घूम रहा है ना, दारू पी रखा है पूरा फुल। देखो कैसे रोड पे चलना पड़ रहा है, समझते नहीं है। आज से ही दारू पीना स्टार्ट कर दिया है। क्या यार, होली है ना, क्या दंगल मचा रखा है, दंगल मचा रखा है। कोई फायदा नहीं है, इसलिए हम कैमरा चालू कर दिए हैं दिखाने के लिए। देख कैसे कैसे आदमी चल रहे हैं, होली खेल रहे हैं, नोटंकी कर रहे हैं। अरे होली का खेलने का मतलब गाड़ी उन्होंने चलाओ। हम लोग देखो अभी होली खेल लिए हैं, काम पे चले आए हैं। देखो काम अब शाम को, कल वैसे होली चलेगी तो कल शाम को ही